नमस्कार, मोहन टेक्निकल में आपका स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं महिंद्रा XUV 500 की। इस गाड़ी में पीछे से आवाज़ आती है ठक ठक की, और इस गाड़ी में बहुत सारा काम हो चुका है सस्पेंशन का। पिछली सस्पेंशन हो चुकी है, अगली सस्पेंशन हो चुकी है, डिक्की का लॉक चेंज हो, लेकिन किसी समस्या हल नहीं हुई। आज ये हमारे पास गाड़ी है, आज हम इसको डायग्नोज करने वाले हैं कि दिक्कत कहाँ है इसकी। तो इसके लिए जैसे देख सामने लेफ्ट में जब मैंने ट्राई किया तो मुझे ऐसा लगा कि इसके लेफ़्ट साइड की शॉकर में कोई प्रॉब्लम है, तो इसलिए एक बार हम शॉकर के बुश और नट बोल्ट चेक करने वाले हैं। इसके लिए हमने टायर खोल लिया है। ये 14 नंबर के बोल्ट हैं 4, इनको खोलेंगे। उधर से थोड़ी सी पाइपें गई हैं, उनका ध्यान रखेंगे। और ये भी इसकी वायरिंग है, कई बार ये खोलते खोलते डैमेज हो जाती है, इसका खास ध्यान रखें। तो ये बोल्ट खोल लेते हैं 14 नंबर 14 mm के। उसके बाद आगे हम चेक करते हैं इसके शॉकर में क्या कोई दिक्कत है कि नहीं। हमने इस प्लेट को बाहर निकाल लिया है और शॉकर को थोड़े देखने में दिक्कत हो सकती है। और ये देख सकते हैं इसका जो शॉकर का बुश है वो एक साइड से ख़राब हो चुका है। तो ये गाड़ी में दिक्कत काफ़ी दिनों से लगातार आ रही है और इसके लिए बहुत सारा काम भी हो चुका है। अभी हमारे पास इसके बुश वगैरह नहीं है, इसलिए इस गाड़ी को हम बंद करके इसके बुश मंगवा के तो इसके बुश चेंज करेंगे और इसकी आवाज़ 100% सॉल्व हो जाएगी। कभी भी एक्सयूवी में आवाज़ आए तो इस चीज़ का ध्यान रखिए। चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। थैंक यू।